जंगल में एक शरारती बंदर था। नाम था चिंपू। चिंपू को इंसानों की तरह सबकी नकल उतारने में बड़ा मजा आता था। एक दिन उसे पेड़ के नीचे एक टूटा फूटा मोबाइल मिल गया। उसने देखा कि लोग उसमें खुद को शूट करते हैं। बस फिर क्या था, चिंपू ने दूसरे जानवरों को चुपके से रिकॉर्ड करना शुरू कर दिया। हाथी कब नहाता है, खरगोश क्या खाता है, सब कुछ। धीरे धीरे जंगल में चिंपू की व्लॉगिंग फेमस हो गई। अब सारे जानवर कहते, संभल के रहना, कहीं मंकी व्लॉगर वीडियो न बना ले। सीख, शरारत भी अगर सही तरीके से हो तो वो सबको हंसी और खुशियां दे सकती है। पर वो रोने लगा क्योंकि किसी ने सब्सक्राइब और लाइक नहीं किया। ये मजेदार कहानियों के लिए हमें सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।